नमस्कार दोस्तों, विनिटexotic बर्ड्सatnagpur में आपका स्वागत है। जैसे कि आज का अपना सब्जेक्ट है जो बजरी के बच्चे होते हैं मटकी के अंदर क्यों मर जाते हैं। बहुत सारे लोगों के कमेंट्स रहते हैं और बहुत सारे लोगों के कमेंट्स नहीं भी रहे तो हर एक के यहाँ कुछ ना कुछ तो बच्चे मर ही जाते, तो थोड़ा मायूस हो जाते। तो उसके बहुत सारे रीज़न होते हैं जो हमने आज तक देखा। हमारे इतने सालों का जो एक्सपीरियंस है वही आज आपसे शेयर करने की कोशिश करेंगे। तो ऐसे बच्चे मरने के 10 पॉइंट आपको बताएंगे। आपने पिछला जो वीडियो था ब्रीडिंग प्रोग्रेस का उसमें भी आपने गौर से देखा होगा। तो 2 मटकियों के अंदर एक छोटे छोटे चिक्स मर जाते, क्योंकि चिक जो मरते हैं वो छोटे ही मरते हैं, बड़े होने के बाद नहीं मरते। तो आपको भी मतलब समझ में आ जाएगा कि बच्चे क्यों मरते हैं। अगर आज का वीडियो आपने पूरा शुरू से लेकर आखिरी तक अगर पूरा देखा, स्किप करके नहीं देखा, तो आपको समझ में आ जाएगा। और जो बच्चे मरने का परसेंटेज है वो कम हो सकता है, मतलब आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। तो चलो चालू करते हैं आज की वीडियो को। अगर हाँ चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबा के नोटिफिकेशन का बटन दबा दीजिए, ताकि बर्ड से रिलेटेड ऐसे ही नए नए वीडियो आप तक पहुंचते रहें। जो हमने सबसे पहला पॉइंट लिया है तो वो होता है, क्या होता है कि कोई भी बर्ड अगर स्टार्टिंग में ब्रीड करता है तो उसमें काकाटेल हो, लव बर्ड हो, बजरी हो, कोई भी बर्ड अगर फर्स्ट टाइम में ब्रीड करता है वो अंडे तो दे देता है, उसको सेकता भी है और हैच भी कर लेता है। लेकिन हैच करने के बाद जो चिक्स निकलते हैं तो उसको चिक्स या बच्चे पालने की आदत नहीं रहती है या पता नहीं रहता। तो उसको अगर अंडे से बाहर निकलने के बाद उसको फूड नहीं मिला, खाना नहीं मिला, तो नेचुरल सी बात है, क्योंकि अंडे से बाहर निकलने के बाद 2-3 घंटे के बाद उसको खाना मिलना चाहिए। अगर नहीं मिलता है तो नेचुरल सी बात है बच्चा मरना ही मरना है। तो शुरू की जो पहली ब्रीडिंग होती है, मतलब कोई भी बर्ड के अंदर, बजीज, काकाटेल, लव बर्ड, तो पहला ब्रीड में कुछ बच्चे मरने के चांस रहते हैं। ऐसा नहीं कि बच्चे मरती है, लेकिन कोई कोई पेरेंट्स को उसकी आदत नहीं रहती या समझ नहीं रहती, तो हो सकता है बच्चा मरता है। अभी जो हमने दूसरा पॉइंट लिया है तो वो ये भी हो सकता है कि जब बच्चा चिक्स अंडे से बाहर निकल जाता है तो बाकी जो बर्ड्स रहते उसकी भी वेस्ट रहती है, पूक रहती है। तो वो पूक अगर उनके चोंच में लग गई और सूख गई तो उनका मुंह बंद हो जाता है और उनके पेरेंट उनको फीड नहीं करा पाते। तो उसकी वजह से भी, खाना ना मिलने की वजह से भी वो मरने के चांस रहते हैं। बात करेंगे तीसरे पॉइंट के ऊपर। तो तीसरा पॉइंट ये हो सकता है कि जैसे ही आपके कॉलोनी के अंदर या केस के अंदर जैसे ही फीमेल ने अंडे दिए तो अंडे देने के लिए 7-8 दिन लगते हैं और उसी कंडीशन में कुछ हैचिंग भी होना चालू हो जाते, मतलब सेकना भी चालू हो जाते। तो 7-8 जैसे ही पहला बच्चा निकला तो आखिरी का बच्चा निकलने के लिए 7-8 दिन लग जाते। तो पहला बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाता, मतलब पहला, दूसरा, तीसरा बड़ा हो जाता, और जो आखिरी में बच्चा निकलता वो छोटा रहता। तो वो जो बड़े चिक्स रहते, बड़े बच्चे रहते, उनके पैर के नीचे दब के भी मरने के चांस बहुत ज़्यादा रहते हैं। ये हमने देखा है। तो उसमें आपको ये करना है कि अगर शिफ्टिंग कर सकते हैं आप, सेम साइज़ के जो चिक्स है सेम मटकी में, अगर आपके कॉलोनी में या मटके में, दूसरे मटकी में अगर उसी साइज़ के बच्चे, तो उनके नीचे आप उनके साथ आप रख सकते हैं और बच्चे आप बचा सकते हैं। लेकिन उतना नहीं करना चाहते तो ये थोड़ा नुकसान झेलना ही पड़ेगा। अभी जो चौथा कारण होता है, जो अपन सीड मिक्स या फूड जो भी देते हैं, सॉफ्ट फूड बोलो या सीड मिक्स देते हैं या पानी देते हैं, तो कभी कभार कैसा हो जाता है कि अपना ध्यान मतलब ख्याल नहीं रहता कि जो सीड मिक्स ख़त्म हुआ कि नहीं हुआ। तो सीड मिक्स अगर ख़त्म हो जाता है या पानी गंदा हो जाता है तो उस कंडीशन में भी भूख से बच्चे मरने के चांसेस रहते हैं। ये हो गया चौथा कारण। अभी 5वें पॉइंट के ऊपर आएंगे। तो 5वां पॉइंट जो होता है वो अपनी गलती की वजह से होता है। जैसे अपनी कॉलोनी या केस के अंदर सफाई नहीं करेंगे, सही ढंग से सफाई नहीं करेंगे, या छोटा केज होगा उसमें ज़्यादा बर्ड्स है और ब्रीडिंग चल रही है, तो उस कंडीशन में जुए बोलो, लीक्स बोलो या माइट्स बोलो, माइट्स ये छोटे छोटे जंतु होते हैं जो आपको दिखते हैं, तो बच्चों मटकी के अंदर हो जाते हैं और बच्चों का खून चूसना चालू कर देते हैं। तो उस कंडीशन में भी आप बच्चा मर सकता है। अब 6वें कारण के ऊपर आएंगे। 6वां जो रीज़न होता है, जो आप बर्ड को सॉफ्ट फूड देते हैं या ग्रीन फूड देते हैं, अगर वो ज़्यादा टाइम कॉलोनी या केज के अंदर रहा तो उस कंडीशन में क्या होगा कि उसमें फंगस लगना चालू हो जाते हैं। मतलब जो पेरेंट्स खाएंगे और अपने बच्चों को फीड कराएंगे तो उससे भी बच्चा तो जो छोटा रहता है, बड़े जो बर्ड रहते हैं वो तो झेल लेते, लेकिन बच्चा छोटा रहता तो उसका पेट खराब होने की वजह से भी बच्चा मरने के चांसेस रहते हैं। तो और अभी 7वां कारण देखेंगे कि आपके कॉलोनी के अंदर अगर बहुत सारे बर्ड है और आपने मटकियाँ कम लगा रखी है, मतलब 10 पेयर है और 10 ही अगर मटकियाँ लगा रखी है, तो मटकी के लिए भी फीमेल के अंदर लड़ाई होती है। और उस कंडीशन में अगर पहले कोई ब्रीडिंग पे आ गया और अंडे बच्चे हो गए, तो अगर दूसरी फीमेल को वही मटका पसंद आ गया तो वो फीमेल मटकी के अंदर जाकर वो बच्चों को मार देती है या तो बाहर निकाल के फेंक देती है। तो ये भी एक रीज़न हो सकता है।
तो मतलब आज जो बताने की कोशिश कर रहे हैं वो जो हमें आज तक हमने फेस किया वही आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर आप गौर से इसके ऊपर ध्यान दोगे तो हो सकता है आपके कॉलोनी के अंदर बच्चे मरने की जो परसेंटेज होता है वो कम होता है। कई बार ये भी होता है कि ओवर फीडिंग की वजह से भी बच्चा मरता है। तो जैसे पेरेंट्स पहली बार ब्रीड कर रहे हैं तो उनको तो उतना एक्सपीरियंस नहीं रहता, तो कभी कम फीड करा देते या कभी ज़्यादा फीड करा देते। तो उस कंडीशन में भी अगर ज़्यादा फीड हो गया तब भी उसका डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब हो जाता है, और कम करा दिया तो भूख से मर जाते। तो इसके ये भी एक बात हो सकती है। अब बात करेंगे 90 पॉइंट के ऊपर। आप बताना चाहेंगे कि जैसे ही बच्चे निकलना चालू हो जाते उस कंडीशन में आपने कोई एंटीबायोटिक का या डिवॉर्मिंग का या कोई और एक्स्ट्रा मेडिसिन दे दिया तो उस कंडीशन में क्या होता है कि बड़े बर्ड तो झेल लेते लेकिन छोटे बच्चों को झेल नहीं पाते, और उस कंडीशन में भी आपका बर्ड मर जाता। तो जब छोटी चिक्स निकलना चालू है उस कंडीशन में आपको कोई भी मेडिसिन का यूज़ नहीं करना है। और सबसे आखिरी का कारण जो होता है वो मेन पॉइंट होता है, जो वेदर चेंज होता है। वेदर चेंज में कभी ठंडी होती है, कभी गर्मी होती है, कभी बरसात आती। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि बड़े जो बर्ड रहते हैं वो तो झेल लेते लेकिन छोटे जो बर्ड रहते हैं वो झेल नहीं पाते। उनके ऊपर ठंडी की वजह से या बोलो या ठंडी हवा से बोलो या गर्मी की वजह से वो मर सकते हैं। तो उस कंडीशन में आपको अगर ठंडी चल रही है तो केज या कॉलोनी को कवर करके रखना है, और गर्मी चल रही है तो फैन का कोई अरेंजमेंट करना है। तो उस कंडीशन में आप बच्चों को बचा सकते हैं। तो हाँ, आज का जो सब्जेक्ट था और हमने जो ब्रीडिंग प्रोग्रेस वाला जो वीडियोस आपको दिखाया था उसमें जो दिखाया था उसमें हमें भी समझ में आया कि एक दो मटकी के अंदर बच्चे मर गए थे। तो बच्चे मरने के क्या रीज़न होते हैं ये तो हमें पता है, लेकिन आप लोग जो नए बिगनर्स रहते हैं उनको पता नहीं रहता, वो घबरा जाते हैं और फिर कमेंट्स पूछना चालू कर देते। तो इसलिए हमने सोचा कि चलो हमें जो जानकारी है बच्चे जो बजीज के चिक्स जो होते हैं मटकी के अंदर मरने के, तो उसके रीज़न हमने ढूंढे और नोट करके आपको 10 पॉइंट बताने की कोशिश किया। अगर आज का वीडियो आपने पूरा देख लिया है तो आपको समझ में आ ही जाएगा, और जो आपके केज या कॉलोनी में जो बच्चे मरने का परसेंटेज रहता है वो कम हो जाएगा। तो चलो फिर मिलेंगे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। हाँ, अगर आज का वीडियो थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबा के नोटिफिकेशन का बटन दबा दीजिए, ताकि बर्ड से रिलेटेड ऐसे नए नए वीडियो आपको मिलते रहेंगे। और हाँ, एक लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिए, क्योंकि लाइक करने से हमें पता चलता है कि हमने जो इन्फॉर्मेशन दिया वो आपको कितनी इन्फॉर्मेटिव लगी, समझ में आई कि नहीं आई। तो चलो फिर मिलेंगे, धन्यवाद।